कांग्रेस की जय हो। बलराम चंद्र की जय। पिताश्री मुझे युद्ध में जाने की आज्ञा दीजिए। अच्छा हे पुत्र। पिताजी हे पुत्र। हर हर महादेव। तुम जैसा पुत्र पाकर मैं धन्य हुआ। मेरी छाती चौड़ी हो गई। मैं आज बहुत प्रसन्न हूं, अति प्रसन्न हूं बेटे। मेघनाथ तो पुत्र मम सचमुच रावण अंश निज बल सौर प्रताप का किया समुचल वंश है। पुत्र जाओ ये आशीर्वाद है, विजयी होकर आओ। पिताजी के चरणों में धन्यवाद का प्रणाम स्वीकार हो। मेघनाथ सुर सुर बरसे गड़बन छेका आए। उतरो वीर दुर्ग ते सर्वक चलो बजाए। सुग्रीवा अंगद हनु महन बल सीवा। जय श्री राम। कहा विभीषण भ्राता द्रोही आज सवय हटे मारो। जय श्री राम। है बंदर तू कौन है? मैं महावीर हूं। जय श्री राम। रामदूत मगरूर गरूर में चूर हुआ बिनाई मारा जाएगा। जानकी के एवज में जान जाएगी जब मुझसे तू टकराएगा। जय श्री राम। मैं उन्हें खूब जानता हूँ। तू जिनके बल पर भूला है हो नशा हरण तेरा तू किससे की मैं भूला। जय श्री राम। निकट नाओ मरो सो जाना। जय श्री राम। हे वानर तू कौन है? अंगद जब से पितुघाती के चरणों में तूने शीश झुकाया है तब से ही क्या दुनिया में नाहर पट पाया है? अच्छा नाहर जी घर जाओ। क्यों प्राण गवाने आए हो? यह लंका की नहीं राजसभा जो पैर जमाने आए। तेरी सोने की लंका करके मैं खंड खंड सागर में पाऊंगा। तुझे भर ये घमंड तेरा खंड करूं पाखंड अब युद्ध में रचाऊंगा। और कोई नहीं है तुम्हारी सेना में? हाँ
प्रभु के पास चलना चाहिए। जय श्री राम। चंद की जय, लाल की जय, जय श्री राम। प्रभु घननाथ मेघनाथ सारी सेना पर भारी पड़ रहा है और सेना उथल पुथल हो रही है। आज्ञा दो भाई लक्ष्मण को, शत्रु को अब समझूंगा मैं। अन्याय न्याय पर चढ़ता है, यह कैसे होने दूंगा मैं। सेवक का तो है धर्म यही, नित्तत्वर होना सेवा में। स्वामी पर संकट आए तो नौछावर होना सेवा में। हे प्रभु आज्ञा दो मुझे। आज्ञा है लक्ष्मण। आयसु मागि राम पहे अंगताति कभिसात, लक्ष्मण चले क्रुद्ध होए बाण सरासन हाथ। क्या तू ही है लखन, तूने ही किया बखेड़ा है, तूने ही लंका वालों से संग्राम अकार छेड़ा है। हाँ मेघनाथ, मैं ही हूँ लखन, मैंने ही किया बखेड़ा है, मैंने ही लंका वालों से संग्राम सकारण छेड़ा है। अच्छा अब मैं समझा, जितने छोटे होते हैं उतने ही खोटे होते हैं, पढ़कर ज्ञानी के धोखे में मूर्ख सर्वस को खोते हैं। वाह वाह मेघनाथ, पंडिताई करने लगे। बस बस मुंह को बंद करो, क्यों आते ही विष टपकाया है। रघुवंशी वीरों को विप्रवर ने रण में ज्ञान सिखाया है। लक्ष्मण तुमको ज्ञान नहीं, मैं इंद्रजीत मत वाला हूँ, जिसके काटे का मंत नहीं, ऐसा भुजंग पित वाला हूँ। मैं वह सागर हूँ जो बड़ा अगर तो प्रलय काल उड़ाएगा, मैं वह ज्वालामुखी सैल हूँ, फूटा तो चल जाएगा। तू इंद्रजीत कहलाता है, मैं इंद्रिया जीत कहता हूँ। सूख जाएगा सागर भी मेरे इन अग्नि बाणों से। तू चोर पिता का चोर पुत्र, हाथ धोएगा प्राणों से। यह रण स्थल है पीरों का, बच्चों का खिलवाड़ नहीं, धाराएं कठिन कृपाणों की, मिष्ठानों का बाजार नहीं। यह सूप नगा की नाक नहीं, पीछा नबाल बनर का है, यह नहीं शिकार श्रवण का है, यह लहू लंकेश्वर। कारण सुन, लंकेश्वर के लहू कारण सुन। लंका पर रघुकुल की कमान इस कारण आकर कड़की है, ऋषियों के यज्ञों की ज्वाला बदला लेने को भड़की है। अपनी प्रतिहिंसा की पीड़ा अब शीघ्र मिटाएगी पृथ्वी, असुरों के ताजे लहू से जीवर कर नहाएगी पृथ्वी। हे लक्ष्मण, अभी दूध के दांत भी नहीं टूटे और युद्ध में आ गए। जिन दांतों का सूखा न दूध, दुख होता उन्हें तोड़ने में, इसलिए लौट जाओ घर को, खुश है गन्नाथ छोड़ने में। अन्यथा ताड़का बदवाला अभिमान चूर हो जाएगा, खर दूषण त्रिसरा के वध का प्रतिघात पूर्ण हो जाएगा। मेघनाथ, हाँ हाँ प्रतिघात आज होगा,
इंद्रासन वाले बापों का, मुनिमंडल के, सुरमंडल के, गोमंडल के संतापों का, इन कमल सरी के हाथों से धनवा धनवा जब टंकारेगा तो प्रलय काल आ जाएगा, तू अपने प्राण संवारेगा। अच्छा यह धनुष बाण धरती पर धरो, रसाई में घन्नाथ देखकर डरता है, आ जाए नमाज कलाई में, हम दिग्विजयी वीरों के आगे मतिये प्रत्यन चाय फेरो, जाओ ऋषियों की कुटिया में तुलसी की माँ लाए फेरो। मेघनाथ बालक और वीर जवानी का तो अगले क्षण में होगा, जब शीश तेरा कटा होगा और धूर भरी रण में होगा। हे अधखिले पुष्प क्यों मजे में आकर मरता है, कमल कमल कमनी होकर पर्वत से आग लगाता है, छुप जाओ माँ की गोदी में, रण में क्या कम धारा है, यह नहीं दूध की धारा है, यह खाड़े की धारा है। बस जल्द संभल जा इंद्रजीत, इंद्रिय जीत बढ़ रहा है, छत्री के काल जीत पर शायद जगजीत चढ़ रहा है, वह कभी नहीं दब सकता है, जो बल रखता है मुष्टों का, अरे रघुवंश आन का पक्का है, करता है चूरा दुष्टों का। बलवान से काम परो न कबहू, तेसे बलवान बने मन के, तुम कूर हो सूर बिलो की कहा, हम चूर करें मरमस बन के, तुम बच्चे बिचारे कहा करे हो, सुकुमार कुमार अवस्थन के, भजियो तज के कर से सर, जब युद्ध जुतेर रंगत। मेघनाथ मुख से ही बलवान बने रहो तुम, जब लंका जली तब सोए कहां थे, सुपन खा बिचरी वन में तब लाज को खो छोड़ के खोए कहां थे। मेघनाथ सुकुमार अवस्था बखाना तो उमरी, हमसे योद्धा तुम पाए कहां थे। म्यान से निकलते ही विदिको मलिन करे, इसके प्रयोग से अवनी थरमाती है, चलती है जाही वीरों के दंगल में, सूरन के रुंड काट मैदनी मिलाती है, हारी नहीं काहू से समर के बीच में, इसकी शान देख सरदा सकुचाती है, ए छोकड़े मान साथ चला जा, रुंड मुंड काट तेरी मैदनी मिलाती है। मेघनाथ सूर नहीं मिला कोई, अब होगा क्या तुझे, किस भांति युद्ध में योद्धा चले जाते हैं, तेरे जैसे योद्धा बड़े बड़े जो गाल को बजाते हैं, वो काल के गाल में तुरंत चले जाते हैं, चल युद्ध कर। लक्ष्मण तुम नादान हो। नहीं नहीं बलवान हूँ मैं, इंद्र जीत मत वाला हूँ, मैं काल जीत छल वाला हूँ, करण स्थल जीत न पाओगे, तुम बेमौत ही मारे जाओगे, मैं युद्ध को तैयार हूँ, अरे तो मैं भी कब लाचार हूँ, आ जा।
छोटे सरकार की जय। अरे घन्नाथ सामने आ, सामने आ, छुप कर बैठ गया तू। मारू हंकार तो प्रलय सृष्ट हो, टक्कर के लगने से पहाड़ टकराएंगे। खेचू बाण जो धनुष पे चढ़ाए के सप्तदीप 14 भुवन बुलाएंगे। मारू दहाड़ तो पहाड़ गिर कांपे सभी, मेरे डर जोधन के सीने फट जाएंगे। अरे छोकड़े मान साथ चला जा, न रणभूमि में जान के लाल। मेघनाथ बुध शुक्र शनि राहु केतु जितने भी ग्रह कहते हैं, कोप कर जो शीश को न कहीं हिला दो तो सप्तदीप 14 भवन उकलाते हैं। मेरी पुकार के मारने से चंद्र और सूर्य काले पड़ जाते हैं, मेरे शीश के हिलाने से नव मंडल और पृथ्वी पर जान के लाले पड़ जाते हैं। सुन रे तपस्या बहु क्रोध ना दुआ ब्याज, रुंड मुंड काट तेरी मेदनी बढ़ावेंगो। माताएं मरेंगी तेरी शोक में छाती थी, सारी अयोध्या लाए सिंध में बहाओगो। अवधेश सुरेश शंकर है तेउआ में तेरी रक्षा है, तिनकी न मानो आज सुरेश को हराऊंगा। पाऊंगा आसन विकास का ये मंज में, दूध का दूध और पानी का पानी कर। मेघनाथ क्या कहा, शंकर भी आकर मदद करे तो शंकर की ही रात साक्षी है। रण में तुझको संघारूंगा, कारण तू रघुराई का बैरी है। जाहिर ज्योत रही जग में, चह के बल से रब चंदा हो मंद है। आनंद दिव्य सरोज लजावत पूरी रहो छलका मगन है। हाक सुनत दिगपाल परावत, चाल चलत मानो मस्त गयन है। ए छोकड़े इधर को बुले हो, ये मेरे भुजला। मेघनाथ वज्र का उर है मेरा, मोम या सीसा नहीं, भय खाना शत्रुओं से लखन ने सीखा नहीं। पैर की ठोकर से भूचाल मचा देता हूँ, जमी और आसमान का पल्ला मिला देता हूँ। लक्ष्मण तेरी क्या हस्ती है,
जो भूचाल मचाएगा, कर दूंगा दुर्गति वह छठी का दूध याद आ जाएगा। न संभलूंगा संभाले से अवन नव को मिटा दूंगा, मचा कर क्रांति भूतल पर जलवा आप दिखा। लंकेश तने हो सावधान, रावण तने हो सावधान, महाकाल दिखलाता हूँ, दिखलाता तुझको आज लखन, रघुकुल का वचन स्वाभिमानी, दिखलाता तुझको आज लखन, सूर्य बंसी वाला पानी। कौन रणधीर जो टंका बजाय दे, मारूंगा बीन बीन जोधा बलवान को, बीरन को मार मार धरनी में डाल डाल, तेगन सो फार फार मारू मदान में, जो मैं बीन बीन अस्त्र शस्त्र छीन छीन, खंड करो तीन तीन मारू खलियान में, है तपस्या मच जाए है हाकार, जिस समुधारूंगा मेघनाथ मेघनाथ लक्ष्मण सुनो, नाना प्रकार के पुरुषार्थ तू अपने आप बखान रहा, जीतेगा युद्ध न बातों से, इस बात को तू भी जान रहा, चल युद्ध कर।
शंकर तपसी तो बड़ा बलशाली दिखाई देता है पर अब नहीं बचेगा। लक्ष्मण कहता हूं बार बार, नादानी काम ना आएगी, यदि रणस्थल से हटे नहीं तो जान व्यथा हो जाएगी। ओम ब्रह्मणे नमः। यह ब्रह्म सत्य है ब्रह्मा की, जो ब्रह्म लोक से पाई थी, जिस समय इंद्र को जीता था उस समय हाथ में आई थी। इसका मारा बेसुध होता दिन उगते प्राण गवाता है, जो ही पड़ती है तन पर तन मृतक तुल्य हो जाता है। इसलिए कहता हूं रघुवंशी तू आज न बचने पाएगा, यह इंद्र जीत अब दुनिया में लखन जीत कहलाए। मेघनाथ गधा गया मुदगल गया गई ढाल तलवार, जितने हथियार तुम्हारे थे उन सबने हारी मानी है, जब शस्त्र युद्ध में हार गए तो ब्रह्म युद्ध की ठानी है। कितने भी आज पतित हो तुम पर ब्राह्मण वंश तुम्हारा है, यह ब्रह्म सत्य का आदर है जिससे सर झुका हमारा है। अन्यथा अन्यथा तुम्हारी ताकत को हम मिट्टी धूल और करते, होता न प्रश्न ब्राह्मणपन का तो चकना चूर और करते। क्या चिंता है क्या चिंता है, ब्रह्म फांस द्वारा यह छत्री हारा जाता है, फिर चमकेगा कुछ घड़ियों को अब चंद्र ग्रहण में आता है। मारा गया छोटा तपस्या, अब मैं इसको लेकर महाराज के सन्मुख ले जाऊंगा और अपनी विजय का पहला पड़ाव महाराज को दूंगा। मूर्छा भई शक्ति के लागे, तब चुल गयो निकटे भय त्यागे। मेघनाथ सब कोट सते जोदा रहे उठाई, जगदाधार से क्यों उठे चले किस आई। प्रभु प्रभु मूर्छा में Yeah.